नमस्कार भाइयों। देखो थोड़ा सा आज हमने यहाँ कुछ काम किया है। क्या काम किया है ये देखो। इसमें हमने डैम प्रूफ किया है छत पर। इससे क्या होगा, बरसात का पानी या गमलों में पानी देते हैं, पानी नीचे गिरेगा तो छत के अंदर नहीं जाएगा। एक तरह से पॉलीथीन बिछा दी हमने। ये देखिए। तो अब ये इस दूसरा वाइट वॉश हो गया तो सूरज की किरणें भी छत को गर्म नहीं करेंगी। ऊपर से ये ग्रीन नेट है, ये भी छत को ठंडा रखती है। ये हमारे गमले हैं और ये बेंच है, स्टैंड हैं, ये सब मिला करके छत को बहुत ठंडा रखते हैं। तो हम एसी नहीं चलाते हैं, हमने 15 साल से एसी नहीं चलाया। जब से यहाँ आए हैं एक कूलर चलाते हैं और उसी से हमारा काम चल जाता है। जबकि हमारा टॉप फ्लोर है भाई साहब, टॉप फ्लोर गर्म रहता है। और हमारी टंकी भी देखो एकदम कूल रहती है। तो ये सब कुछ कितना फ़ायदा है ये टेरेस गार्डन करने का। ये छत की आयु भी बढ़ेगी। हमारा मिस्त्री कह रहा था कि ये जो है ये ठंडा रहेगा तो इसका जो लोहा है या जो आरसीसी है वो गर्म ठंडा नहीं होगा, तो इसकी लाइफ भी बढ़ गई है। तो मैं कहा ये तो बहुत अच्छा हो गया और हमारी लाइफ भी बढ़ गई है, क्योंकि हम यहाँ देखो ये पालक खाते हैं और यहाँ का कड़ी पत्ता और बहुत सारी चीज़ें हैं, बताते रहते हैं आपको। तो सारे काम छोड़ के, छोड़ो मत, थोड़ा मैनेज करके और ये टेरेस गार्डन ज़रूर लगाओ। आपकी आयु बढ़ जाएगी, प्रसन्न रहोगे। मैं बता रहा हूँ। ये 250 फ्रेंड है हमारे, 250 मित्र। और देखो ये मित्र हमें फल देते हैं, ये हमारे नैन सुख देते हैं, हमें जड़ी बूटी देते हैं, हमें साग सब्जी भाजी देते हैं। और देखिए वो आम लग रहा है, आम का फल, अमरूद का फल, तुलसी जी और बहुत सारी चीज़ें देते हैं। तो पता नहीं क्या क्या शौक़ पाल रखे हैं आप लोगों ने, है ना। क्लब में जाओ, घूमने जाओ, धक्के खाओ, कहीं लैंडस्लाइड हो गया, कहीं कुछ हो गया, रिस्क क्यों लेना। तो ठीक है, डोंट माइंड, पर ये ज़रूर करो। ठीक है, नमस्कार।